पल्सर 220 गाड़ी है। इसमें कस्टमर ने इंजन बनवाया। इंजन बनाने के बाद इसमें ये गाड़ी में एक तरह का साउंड आ रहा है। इसका हम क्लच खोल के देखेंगे। इसमें शायद यहाँ पे टाइमिंग चेन का आ रहा है या फिर इसका क्लच जो सीजर गियर आता है उसका साउंड आ रहा है। अगर इन दोनों में कोई एक फॉल्ट रहा या सिर्फ सीजर गियर जाके है तो पहले सीजर गियर को हम रेडी करके डालेंगे। अगर इसमें साउंड ठीक हो गया तो ठीक, नहीं तो हम इसका टाइमिंग चेन और टेंशनर जो है निकालेंगे। आपको ये साउंड किसका लगा है कमेंट में ज़रूर बताएं। थैंक यू।